જિંદગીનો સજા છે. જિંદગી રહેવાની ભાઈ. તમે બોલો આપણે રાફ્ટિંગ કરવા જઈએ છીએ. ભાઈ માતાજી દયા કરે, પોતાની દેવી હારે હાલી રહ્યા છે, રક્ષા કરી રહ્યા છે. અમારી કુંવરી દેવી ધણી અહીંયા આપણે ધણી. આપણા એક બીજો બંદા છે ને પ્રથમ भाई आ गया. प्रथम भैया डर तो नहीं लग रहा? प्रथम भाई एक बार पीछे देख लो. प्रथम को जिंदगी के मजे दिलाने के लिए हम उसको खींच के लिए आए हैं साथ में. अभी तो नजू भाई, वरना तो कहते कि क्या मेरे लड़के से करवा रहे हो. चंदन भाई रेडी हो रहे हैं. चंदन भाई रेडी हो चुके हैं. हेलमेट दे दो. नीलू हेलमेट ला. अनिल भाई रेडी हो गए? डर तो नहीं लग रहा? यहाँ का डर कम है, पर बाद में जब वीडियो ये देखेंगे ना तब गाली पड़ेगी. उस घर का डर है. घर का डर है. घर का डर है. क्या होगा इतना भाई आगे कोई भूल हो गई है तो पता नहीं. मारू तो उल्टी होती है. मजा मजा. भाई जिंदगी में पहली बार अकली हिम्मत थी. फिर हम चले राफ्टिंग को. એક વાત તો કરીને આપણે બધાને અલગ અલગ મેકલા તો ત્રણ બંદામાં ત્રણ બંદા. ના ના એવું ન હોય. ये यहाँ से हम राफ्टिंग स्टार्ट होगी हमारी. 12:30 बोला था पर 9 किलोमीटर लग रहा है हमें. अब यहाँ से हम सीधा ऋषिकेश की तरफ निकलेंगे. 1-1.5 घंटे का रास्ता है. हम हमारे साथ है कुंदन भाई, प्रथम, अनिल भाई और चंदन भाई और मैं. चंदन भाई स्माइल प्लीज. ये एक साइड से सब. हेलो. सची भाई मछली पकड़ी है बहुत बड़ी. मछली पकड़ी है. गुजरात से आई है मछली. गुजराती मछली है. बड़ौदा डैम वाली. हम करो आप.
आशीष में नहीं। अरे कमर जाई। हेलो आज मोनिल बनेगी। चलो वाह वाह भैया आपकी हिम्मत की दावत देनी है। आपको ही लगेगी। बेटा बेटा तुम पकड़ के रखो तुम्हारे पापा नहीं गिरेंगे।